हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने टेक्नो पोवा 5 प्रो एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में जब भी आप अपने फ़ोन पे बात करते हैं तो आवाज़ जो है नहीं आती है। तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं, आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि कॉल के समय जो है ना आवाज़ नहीं आती है। तो इसके सॉल्यूशन के लिए करना क्या है, देखिए सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन में ये फाइल का ऐप होता है, गूगल फाइल का ये ऐप होता है, इसे ओपन करना है। ठीक है, इस ऐप में आपको नीचे की साइड ऐप्स ऐप्स का ये ऑप्शन मिलता है, इसे टैप करना है। इसके अंदर आपको सबसे ऊपर इस सिस्टम ऐप का ये ऑप्शन टैप करना है। अब आपको इस पेज में नीचे आना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है एंड्रॉइड सिस्टम, इसके ठीक सामने आपको थ्री डॉट पे टैप करना है। ये पेज आएगा, इसमें आपको ऐप इन्फो का ये ऑप्शन टैप करना है। तो आपको इस वाले पेज पे यहाँ पे स्टोरेज एंड कैच का ये ऑप्शन टैप करना है। अब आपको नीचे ये क्लियर कैच का ऑप्शन टैप करना है। तो आपका ये कैच के सामने वाला डेटा जीरो हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए अगला काम ये करना है कि आपके फ़ोन का जो ऊपर की साइड में स्पीकर होता है ना, इसे आपको हल्के हाथों से साफ कर लेना है। होता क्या है, इसमें थोड़ी बहुत धूल मिट्टी चिपक जाती है, जिसके कारण आवाज़ नहीं आती है। ठीक है, अब देखिए अगला काम ये करना है कि फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट ज़रूर कर लेना है। ठीक है ना। अब देखिए अगला काम ये करना है कि मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। इसके लिए पहले फ़ोन का इंटरनेट आपको चालू कर लेना है, इसके बाद फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर सर्च सेटिंग पे आपको टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में आपको सिस्टम अपडेट लिखना है। ठीक है, आपको नीचे सिस्टम अपडेट का ऑप्शन आएगा, इसे टैप करना है। अब आपको इस वाले पेज में नीचे ऑनलाइन अपडेट का ये ऑप्शन टैप करना है। तो आपको इस वाले पेज पे अगर कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल अगर यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है, तो उसे आपको टैप करके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है। ठीक है ना। अब देखिए अगला काम करना है क्या, मोबाइल फ़ोन को रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते हैं, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज़ नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करिए, सबसे ऊपर इस सर्च सेटिंग पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। ठीक है, आपको नीचे की साइड ये ऑप्शन मिलता है इरेज ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट का, फैक्ट्री रीसेट पे टैप करना है। आपका फ़ोन डायरेक्टली आपको सेटिंग में लाएगा, तो फैक्ट्री रीसेट का ये ऑप्शन दोबारा टैप करेंगे तो इससे आपका फ़ोन रीसेट हो जाएगा और आपके फ़ोन की ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फ़ोन को रीसेट करने से पहले 2 बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है, सारा डेटा आप किसी भी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफ़र कर लीजिए या उस डेटा का बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये 2 काम आपको पहले करना है, उसके बाद फ़ोन को रीसेट करना है। ठीक है? तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज़ करना है, इससे आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। ठीक है ना?